फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज का हम अनबॉक्सिंग करेंगे हमारा किचन सेट। वो भी मैं आपको दिखाती हूँ, एल्सा वाला किचन सेट। तो ये बहुत बिग है, आप देख सकते हो, और ये फ्रोजन कंपनी का है। तो हम इसको अनबॉक्सिंग करेंगे, तो लेट्स गो। सबसे पहले मैं इसको ओपन करती हूँ, टेप्स लगे हुए हैं। ओपन हो गया। तो अब हम इसको बाहर निकालेंगे। अरे निकल जा। बट क्या, कोई बात। तो हमने निकाल लिया है। तो ये कुछ इस तरह का है, और अब इसका कार्ड निकालें। वाह, कितना प्यारा है ना। यस, अविका को फ्रोजन बहुत पसंद है। सो ये मतलब इसका आया, मतलब किचन आधा। अविका एक मेरी साइड हो ना, फ्रेंड्स को दिखा दो। सो इसका किचन आया है, इसलिए ड्रॉर्स है यहाँ पे, ओपन भी हो रही हैं। और ये सामान रियल में है, अभी हम पैकिंग खोलेंगे इनकी। ओके, सो ये भी रियलिटी में है, इसकी भी हम पैकिंग खोलेंगे। और ये नीचे का भी खुलता है, और नीचे देखते हो अभी क्या, बस ड्रॉर्स है जो हम रख सकते हैं। अभी का एक मिनट रुक जाओ। और नेक्स्ट हमारा है ये वाला सेट। मैं दिखाऊंगा फैन को। ये देखो फैन, ये देखो, उनको दिख तो रानी है फैन, ये देखो, ये देखो, ये ड्रॉर से खुलती है। एक मिनट, इसको ना वो थोड़ा करना पड़ता है, टूट ना जाए। और इसका ये देखिए, ये ड्रॉर है जिसमें हम सामान असली में रख सकते हैं। और ये मतलब ये ऐसे है, मतलब माइक्रोवेव, और इसको हम ऐसे ओपन भी कर सकते हैं। एक मिनट, ये फंस गया है। 1 मिनट अभी का, ये टूट जाएगा। नहीं टूटेगा नहीं है। मेरा ये। तो फ्रेंड्स, ये बाहर भी निकल जाते हैं दोनों। ये माइक्रोवेव है, ये भी है। ये खुलता है, मुझे नहीं पता था। अभी का आपको सब पता है। ये माइक्रोवेव नहीं है, ये ओवन है शायद, नहीं पता नहीं क्या है। ये इसमें कुछ रखने का ये कुछ रखने का है, मतलब सामान। और नेक्स्ट है हमारा फेवरेट, मोस्ट फेवरेट, ये। और इसका पीछे को उतर गया। अभी का 1 मिनट ऊपर से दिखाओ, दिखाओ पहले। मैं दिखाऊंगा फैन को। चलो फैन, ये देखो, ये देखो, ये माइक्रोवेव है। दिखाओ। तो ये पता, ये ड्रॉर है। एक मिनट, ये ड्रॉर है जिसमें बास्केट भी है। और अब बंद कर दो। ये देखो, ये किचन है, ये माइक्रोवेव है जिसमें हम असली में खाना रख सकते हैं। और ये हमारी ड्रॉर्स है जिसमें हम रख सकते हैं सामान। सो बस कंप्लीट। अब हम खोलेंगे इन सब का सामान। ओके, ये कार्ड निकल जाता है इसका, क्योंकि ये बास्केटेबल है, जिसमें बास्केट हमने आपको दिखाई थी ना, उसमें ये निकल गया है बस कार्ड। और ये बहुत अच्छा है, आप प्लीज़ इसको भी लीजिएगा। इसमें छोटा साइज भी आता है, वो भी अच्छा होता है, वो जुड़ा हुआ होता है, ये अलग अलग है। तो अब हम करेंगे इन सब के सामान को। और ना इसमें लाइट्स भी हैं। अविका को जल्दी पड़िया, एक मिनट, इन सब चीज़ों को अनबॉक्सिंग। तो चलिए करते। तो गाइस, मिलते हैं मेरी नेक्स्ट वीडियो में। तो अगले वीडियो में हम करेंगे इसको अनबॉक्सिंग। तो मिलते हैं, बाय, टेक केयर एंड बाय बाय। प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। बाय।